कैलाश की चोटी पर जहाँ शब्द जम जाते हैं और समय थक कर बैठ जाता है, वहाँ शिव बैठे हैं। अकेले नहीं पर निर्लिप्त, आंखें अर्धनिमीलित, होठों पर कोई प्रश्न नहीं, हाथों में कुछ पाने की इच्छा नहीं। वे मौन हैं और मौन ही उनका श्रृंगार है। उसी मौन में एक स्पंदन जन्म लेता है। हिमालय की गोद से एक आकांक्षा उठती है, एक तप, एक लालसा, जिसका नाम है पार्वती। पार्वती चल कर नहीं आती, वे तप कर आती है। प्रेम यहाँ याचना नहीं है, प्रेम यहाँ साधना है। वे शिव से कुछ मांगने नहीं आई, वे स्वयं को गलाने आई हैं। इतना कि शिव उनमें स्वयं को देख सके। शिव देखते हैं पर तुरंत स्वीकार नहीं करते, क्योंकि शिव जानते हैं जो जल्दी मिल जाए वह प्रेम नहीं होता, वह समझौता होता है। पार्वती प्रतीक्षा करती है, क्षणों की नहीं युगों की, क्योंकि जो शिव को चाहता है उसे समय से मुक्त होना पड़ता है। और फिर एक दिन ऐसा आता है जब शिव मौन में हल्का सा मुस्कुराते हैं। वह मुस्कान स्वीकृति नहीं, पहचान है। उस क्षण आकाश ने जाना, ऊर्जा को दिशा मिल गई, और धरती ने जाना, मौन को नृत्य मिल गया। शिव बोले नहीं, पार्वती ने पूछा नहीं, क्योंकि जहाँ सत्य होता है वहाँ संवाद की आवश्यकता नहीं होती। शिव ध्यान है, पार्वती शक्ति है। शिव शून्य है, पार्वती सृजन है। शिव बिना पार्वती के असीम है पर अप्रकट। पार्वती बिना शिव के प्रबल है पर अशांत। जब दोनों मिलते हैं तो संसार जन्म लेता है। पार्वती नृत्य करती है, कभी गौरी बनकर, कभी काली बनकर, और शिव हर रूप में उन्हें स्वीकार करते हैं, क्योंकि प्रेम का अर्थ सुंदर को चाहना नहीं, सत्य को सहना है। शिव पार्वती को रोकते नहीं, वे उन्हें उन्मुक्त छोड़ देते हैं। और यही प्रेम की अंतिम परिभाषा है, जहाँ स्वतंत्रता सबसे बड़ा उपहार होती है। जब पार्वती काली बनती है तो शिव उनके चरणों में लेट जाते हैं, क्योंकि अहंकार प्रेम में जीवित नहीं रह सकता। और जब शिव तांडव करते हैं तो पार्वती लास्य बनकर उस तांडव को
संतुलन देती है। यह पति पत्नी की कथा नहीं, यह अस्तित्व का सूत्र है। यह हमें सिखाती है कि जीवन में केवल ध्यान काफी नहीं, केवल ऊर्जा भी काफी नहीं। जब तुम्हारे भीतर मौन भी हो और स्पंदन भी, तभी तुम पूर्ण हो। जब तुम्हारे भीतर शिव का स्थैर्य हो और पार्वती की जीवंतता, तभी प्रेम घटित होता है। शिव पार्वती कोई दूर के देव नहीं, वे तुम्हारे भीतर हर क्षण मिल रहे हैं। जब तुम शांत होकर भी जीवित हो और जीवित होकर भी शांत, समझ लेना तुम्हारे भीतर कैलाश उतर आया है। और उस क्षण न कोई प्रार्थना बचती है, न कोई प्रश्न, बस एक अनुभूति रहती है। शिव भी मैं हूं, शक्ति भी मैं हूं। शिव भी मैं हूं, शक्ति भी मैं हूं।